हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल AR बाइक सर्विस। तो फ्रेंड्स, आप लोगों को बता दें, आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाले हैं। देखिए, मेरे पास जो है एक्टिवा 3G का जो है हाफ इंजन ओपन करके रखे है। इसमें जो प्रॉब्लम था, इंजन से मोबिल कम होने का और साइलेंसर से जो है व्हाइट स्मोक आ रहा था, यानी व्हाइट धुआं आ रही थी। उसी धुआं को जो आज हम इस वीडियो में प्रॉब्लम जो था वो प्रॉब्लम को सॉल्व करने वाले हैं। तो देखिए, सबसे पहले आपको दिखा दे फ्रेंड्स। देखिए, इसका ये देखिए न्यू सिलेंडर है, न्यू पिस्टन वगैरह देखिए आपको दिखा दे। देखिए, इसमें जो है पिस्टन पिन और 2 बूश, और ये रहा इसका पैकिंग और रिंग, देख सकते हैं। तो इस सभी को फिट करने वाले हैं। तो आप लोगों को बता दे फ्रेंड्स, इस वीडियो में आप लोगों को एक एक स्टेप बताएंगे कैसे फिट करना है। तो इससे पहले हम आपको बता दें फ्रेंड्स, चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर जरूर कीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, आपका ज्यादा समय नहीं लेते हुए वीडियो करते हैं स्टार्ट। तो चलिए, आपको करना क्या होगा, सबसे पहले फिटिंग करने से पहले आपको क्या करना होगा, सबसे पहले इसमें आपको लगाना होगा बूस्ट। देखिए, ये रहा इसका 2 बूस्ट जो न्यू ब्लॉक किट के साथ में है। दोनों बूस्ट जो है इस साइड लगेगा, टाइमिंग चेन के साइड में। देखिए, इस टाइप से लगा दिए। लगाने के बाद आपको बता दे फ्रेंड्स, इसमें क्या करना होगा। देखिए, ये रहा इसका पैकिंग। ये जो पैकिंग आप देख रहे हैं, ये ओरिजिनल पैकिंग है, होंडा कंपनी का जेन्युइन है। तो चलिए, अब हम इसको फिट कर लेते हैं। देखिए, टाइमिंग चेन को बाहर ले लेंगे और कनेक्टिंग को भी आपको बाहर लेना होगा। देखिए, ये आसानी से फिट हो जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, आपको दिखा दे। देखिए, इसमें पैकिंग को फिट कर लिए है। अब आपको बता दे इसमें करना क्या है। पैकिंग फिट करने से पहले देखिए, ये रहा इसका पिस्टन, देख सकते हैं। पिस्टन में रिंग असेंबल करना है। तो रिंग कैसे असेंबल करना है, चलिए आपको दिखाते हैं। सबसे पहले जो न्यू पिस्टन है, इस पर जो दाग वगैरह है, जो इसमें केमिकल डाल करके फिर डाला जाता है, पैकिंग किया जाता है ताकि पिस्टन में जंग वगैरह ना लगे। उसको अच्छे से कपड़े मार करके अच्छे से क्लीन कर लेंगे। उसके बाद रिंग फिटिंग करेंगे। तो देखिए, रिंग फिटिंग करने से पहले पिस्टन में सबसे पहले आपको दिखा दे। देखिए, इन जो है ये कार्बोरेटर साइड रहेगा, WPG जो है ये साइलेंसर साइड रहेगा। तो आपको उस साइड से पहले इसमें जो है पिस्टन का जो लॉक है, पिस्टन पिन का, इसको आपको फिट कर लेना है। देखिए, तो देखिए फ्रेंड्स, फाइनली इसमें जो है लॉक फिटिंग कर लिए हैं। उसके बाद अब इसमें जो है रिंग फिटिंग करना है। तो चलिए, रिंग को पहले ओपन करते हैं। देखिए, इस टाइप से आपको रिंग को ओपन कर लेना होगा। अरे देख, इसमें कौन सी कंपनी का जो है पिस्टन, तो उषा कंपनी का है। और रिंग आपको दिखाते हैं कौन सी कंपनी का इसमें रिंग दिया गया है। तो आपको दिखा दे फ्रेंड्स, इसमें जो है रिंग का वो अभी ऊपर से पता नहीं चल रहा है ये कौन सी कंपनी का। चलिए, इसको बाहर निकालते हैं पहले। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने रिंग को बाहर ले लिया है, और आपको दिखा दे रिंग जो है इसका, इसमें जो रिंग है वो भी उषा कंपनी का रिंग दिया गया है। देख सकते हैं, आपको वीडियो में दिख रहा होगा, अच्छे से जूम करके आपको दिखा दे। तो देखिए, आपको वीडियो में दिख रहा होगा उषा कंपनी का जो इसमें रिंग है। तो चलिए, अब इसको फिट कैसे करना है, एक एक स्टेप आपको बता दे। तो सबसे पहले आपको दिखा दे, ये रहा इसका ऑयल रिंग, देख सकते हैं। तो इसमें जो है आपको W ना बना करके M बनाना है। तो M बना करके आपको सबसे पहले इसमें दिखा दे, दो चार जो है ये ऊपर का जो मोटा मोटा होल है वो 4 है। इसके बीचों बीच जिसमें ये रिंग जो जाएगी, उसमें रिंग जो देख रहे हैं इसमें जो फिट होगा वो उसमें 5 होल है। तो आपको बता दें, ये 5 होल जो है ना, तो 2 होल इधर, 2 होल उधर, बीच वाला जो 5वां होल है उसके बीचों बीच M बना करके ये वाला रिंग का जो कट है वहां रखेंगे। देखिए, रख दिए। उसके बाद आपको क्या करना है, 2 पतली पतली वाली जो रिंग है, ऑयल स्पेंडर रिंग, इसको रखेंगे। एक का कट यहाँ, और दूसरा का कट भी आपको हम दिखाते हैं कहाँ रखना है। तो देखिए, फिटिंग कर लिए। उसके बाद तीसरा रिंग जो फिटिंग करेंगे, देखिए इस टाइप से आपको फिट कर लेना है। उसके बाद देखिए, सबसे पहले आपको दिखा दे यहाँ, तो एक का जो पतला वाला रिंग का जो कट यहाँ है, दूसरा पतला वाला रिंग का कट यहाँ है, और बीच में जो रिंग है उसका बीचों बीच है। तो इसी टाइप से आपको जो है रिंग का कट डालना है और रिंग फिटिंग करना है। तो देखिए, ये कंप्लीट हो गया इस साइड से। उसके बाद आपको जो 2 रिंग बच गया, टॉप 1 टॉप 2, तो पहले आपको फिट करना है टॉप 2। देखिए, ये ब्लैक वाली जो रिंग है ये टॉप 2 रिंग है। तो इसका कट कहाँ रखना है आपको दिखाते हैं। देखिए, सबसे पहले रिंग को आपको फिट कर लेना होगा आसानी से, ताकि ये रिंग टूटे नहीं।
देखिए इसका जो कट यहाँ रखेंगे, ये जो अंदर में जो होल है उसके ठीक सामने, और जो लिखा हुआ वो हमेशा बाहर रखेंगे। देखिए उसके बाद दूसरा जो टॉप वन रिंग है उसको देखिए इस टाइप से फिट करेंगे, और देखिए इसका कट यहाँ रखेंगे। देखिए दोनों में दूरी देख लीजिए, ये कंप्लीट हो गया। अब चलिए इसमें जो है पहले मोबिल का उपयोग कर लेंगे, पहले मोबिल का उपयोग कर लेंगे ताकि ये रिंग घूमे नहीं। तो देखिए फ्रेंड्स, इस पे जो है मोबिल का उपयोग कर लिया है। उसके बाद जो आप इसमें फिट करना है पिस्टन पिन, तो देखिए ये रहा इसका न्यू वाला पिस्टन पिन है। इसमें भी मोबिल का उपयोग आपको कर लेना है और आसानी से जो है इसमें देखिए पिस्टन में लगा लेना है। उसके बाद देखिए आपको करना क्या है, देखिए आसानी से कनेक्टिंग में इसको कनेक्ट कर लेना है। तो देखिए ये कनेक्ट हो गया। उसके बाद आपको क्या करना है, इसमें लगाना है दूसरा वाला जो लॉक है, इस साइड से लॉक लगेगा, जो ये रहा इसका लॉक। लॉक लगाने से पहले आपको इसमें हल्का कपड़ा का उपयोग कर लेना है ताकि लॉक उड़ करके अंदर इंजन के अंदर ना जाए, नहीं तो ये प्रॉब्लम आपके साथ हो सकता है कि दोबारा इंजन ओपन करना पड़ जाए। टाइप से आपको जो है रिंग फिटिंग कर लेना है। तो देखिए इस साइड का भी जो है पिस्टन का जो लॉक है वो फिट हो गया है। एक बार आपको दिखा दे, पिस्टन को जब भी आप कनेक्टिंग से कनेक्ट करते हैं तो पिस्टन को ऐसे मूव करके देख ले, ये मूव कर रहा है कि नहीं, देख सकते हैं। तो ये प्रॉपर ये यहाँ कंप्लीट हो गया। उसके बाद देखिए ये रहा इसका न्यू सिलेंडर। तो इसमें आपको करना क्या है, सबसे पहले इसमें मोबिल का उपयोग कर लेना है ताकि जो पिस्टन जो है आसानी से इसमें जा सके, फिटिंग के दौरान ज्यादा परेशानी न हो सके, इसके लिए आप इसमें मोबिल का उपयोग कर लीजिए। तो बाद देखिए आसानी से जो है आप इसको फिट कर लेंगे। हाँ सही। तो देखिए फ्रेंड्स, अब आपको जो है आसानी से रिंग इसमें फिटिंग कर लेना है ताकि रिंग टूटे नहीं। तो देखिए फ्रेंड्स, ये आसानी से पिस्टन अंदर चला गया। उसके बाद आपको करना क्या है, ये जो टाइमिंग चेन है, टाइमिंग चेन को आपको बाहर लेना होगा। देखिए टाइमिंग चेन को बाहर लेकर के और आसानी से जो है देखिए ब्लॉक जो है देखिए ये बैठ गया। उसके बाद आपको क्या करना होगा, फाइनली आप इसको जो है करेंगे, मैग्नेट को घुमा घुमा करके इसको चेक कर लेना है। देखिए इस टाइप से आपको घुमाना है और चेक कर लेना है कि पिस्टन जो है प्रॉपर ऊपर नीचे कर रहा है या नहीं। अगर नहीं कर रहा है तो आपको समझ लेना है कि रिंग जो है पिस्टन से उतर गया है, जिस कारण जो ये ऊपर नीचे नहीं कर रहा। तो देखिए ये प्रॉपर जो है ऊपर नीचे कर रहा है। तो ये जो है फाइनली कंप्लीट हो चुका है। आप इसमें जो है फिट करेंगे हेड। तो देखिए फ्रेंड, सिलेंडर को फिट करने के बाद आपको जो ये टाइम इंजन का जो पैड है नीचे का, इसको फिट करना होगा इस टाइप से। देखिए फिट करने के बाद आपको जो अंदर अच्छे से देख लेना होगा ये फिट हुआ कि नहीं। तो देखिए ये प्रॉपर फिट हो चुका है। दो बूस्ट फिर से लगाना होगा, एक इस साइड और एक इस साइड, आमने सामने करके आपको जो है लगाना है। उसके बाद देखिए ये रहा इसका पैकिंग, आप पैकिंग को लगाना है टाइमिंग चेन को बाहर लेकर के, और आसानी से जो है ये पैकिंग को आपको फिट कर लेना है। देखिए ये फिट हो गया। उसके बाद आपको फाइनली करना क्या होगा, देखिए ये रहा इसका हेड। तो देख सकते हैं हेड फाइनली जो कंप्लीट करके हम रखे हैं ऑलरेडी। तो आपको एक बात बता दें फ्रेंड्स, इसमें जो है डी कंप्रेसर है, तो एक का जो रोकर जो है, रोकर जो जिधर डी कंप्रेसर, ये रोकर चौड़ा वाला है वो उस साइड रहेगा डी कंप्रेसर के साथ, एक कम चौड़ा वाला जो है वो इस साइड रहेगा विदाउट डी कंप्रेसर के वाले के साइड। तो ये कंप्लीट हो चुका है। देखिए इसमें वाल्व वगैरह न्यू इसमें लगा है। उसके बाद चलिए आप इसको जो है फिट करना है, टाइप से आपको फिट कर लेना है, और टाइमिंग चेन को पहले बाहर लेकर के। फ्रेंड्स ये जो है फाइनली फिट हो गया हुआ है, देख सकते हैं, आपको वीडियो में दिख रहा होगा ये कंप्लीट हो गया है। उसके बाद आपको क्या करना होगा, स्टड का जो है चारों नट। फ्रेंड्स आपको सबसे पहले इस साइड जो है बड़ा वाला 10 नंबर जो है बोल्ट लगा लेना होगा। उसके बाद ही जो है आपको जो ये चार वाशर, स्टड का जो चार वाशर आपको दिख रहा होगा, चारों वाशर आप कहीं लगा सकते हैं, कहीं जो पीतल का वाशर नहीं है, चारों वाशर जो है लोहा का ही है। तो चारों वाशर लगाने के बाद देखिए ये 12 नंबर जो है ये नट है,
ये नट को आपको फिट कर लेना है। और नट को जो आपको टाइट करना है वो हमेशा आमने सामने करके टाइट करना होगा। हम हर एक वीडियो में आप लोगों को बताते हैं, जब भी आप इंजन का बोल्ट टाइट करते हैं तो आपको आमने सामने करके ही टाइट करना पड़ेगा। और आमने सामने जो टाइट आप करते हैं तो उसको जो है फुल टाइट करके आमने सामने नहीं करेंगे, इतना टाइट करेंगे ताकि सारा बोल्ट को एक साथ फुल टाइट कर सके। तो चलिए हम ये जो स्टड का जो नट है इसको हम पहले फुल टाइट करते हैं, उसके बाद इसका जो टाइमिंग चेन है स्प्रॉकेट और टाइमिंग कैसे सेट करना है और आपको हम बताते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, फाइनली जो है इसका टाइमिंग चेन का स्प्रॉकेट वगैरह सब कुछ फिट कर लिया है और सारा जो है स्टड का नट वगैरह सभी को टाइट कर लिया। और आपको दिखा दे इसका टाइमिंग, देखिए ये आपको दिख रहा होगा। अभी ये जो लाइनिंग 1 और 2 नीचे रहेगा, 1 ऊपर रहेगा, और ये जो फेस के बराबर दोनों डॉट जो बना हुआ है ये बराबर है। और उस साइड आपको मैग्नेट साइड आपको दिखा दे कहाँ पे आपको रखना है, जो पिस्टन टॉप पे रहेगा। तो देखिए मैग्नेट में आपको ये लंबा सा डॉट दिख रहा होगा शायद वीडियो में, ये जंग लग चंबर में देखिए ये डॉट बना हुआ है, देख सकते हैं ये टाइमिंग का। ये तो दोनों जो आमने सामने है, इसी इसी जगह पे आपको मैग्नेट रख करके इसका टाइमिंग सेट करना है। और टाइमिंग चेन स्प्रॉकेट का जो है स्प्रॉकेट फिट करना है टाइमिंग सेट करके। तो फ्रेंड्स देखिए फाइनली ये जो है स्कूटी को हम कंप्लीट कर ले। इसी इसी तरीके से आपको भी फिट करना है, कहीं से भी कोई कंफ्यूजन नहीं होना है। तो फ्रेंड्स इसी तरीके का इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए चैनल पे नए हो तो प्लीज चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर जरूर कीजिएगा। तो फ्रेंड्स मिलते हैं फिर से किसी नेक्स्ट टॉपिक को लेकर के। थैंक्स फॉर वॉचिंग।